अस्सलामुअलैकुम गाइस। तो आज हम लोग रेस्टोरेंट स्टाइल में चिकन कढ़ाई ट्राई करेंगे, तो देखते हैं क्या बन पाती है या नहीं। तो अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ इसको रखा है कढ़ाई को। यहाँ पे हमारे पास है चिकन। अभी इसमें हम लोग चिकन हमारे पास थोड़ा है, तो इसलिए हम इसमें तकरीबन 2 कप ऑयल ऐड करेंगे। इसमें ऑयल हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि इसमें बस टमाटर और हरी मिर्च में ये कढ़ाई बनेगी, तो इसलिए हमने ऑयल इसमें ज़्यादा डालना है और इसमें प्याज ऐड नहीं करने। और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे इसमें।